हाय हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं आई हूँ महनाज खान किचन के पास कोलैबोरेशन के लिए। देखिए ये देखिए कितनी प्यारी मेहंदी लगाई है। मैं हूँ महनाज खान किचन, आप मेरी जो है पूरी फैमिली है इंस्टाग्राम की। तो ये देखिए प्यारी सी बच्ची जो कि बहुत मेहनत करती है, बहुत अच्छी मेहंदी लगाती है। और मुझे तो पहली बार किसी का डिज़ाइन इतना पसंद आया। ये देखिए, ये देखिए। आप सीधा और करें। अभी मैं मतलब लगा और ये देखिए कितना प्यारा डिज़ाइन लगाया है। और अभी बस मैं लगवा ही रही हूँ, तो इंशाल्लाह पूरा होने के बाद में मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। तो मेरी आईडी पे भी इनको टैग कर दूंगी, तो आप लोग इनको ज़रूर फॉलो करना। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।